हे गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। आई होप सारे बढ़िया होंगे। सो गाइस, अभी मैं जा रहा हूँ कांगड़ा वाली साइड। गाइस, आज हम जा रहे हैं कुछ इस तरह के रास्ते से। ये जो हमारा एक अल्टरनेट रास्ता है और इसकी हालत बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो चुकी है बारिश के कारण। ये देखो, सब कुछ टूट चुका है इधर यार। इतना अच्छा रास्ता हुआ करता था नहीं है भाई, बहुत ज़्यादा तबाही हुई है, बहुत ज़्यादा। ये देखो, पूरा रास्ता टूट चुका है इधर। पीछे भी यही हाल था, पीछे मैं दिखा नहीं पाया भाई साहब। अल्टीमेट सीन हो गए यार। सो गाइस, बहुत टाइम पहले आया था इस रास्ते पे मैं, और मुझे लगा कि ये रास्ता ठीक होगा, बट इसकी हालत तो भाई बहुत ही ज़्यादा ख़राब है, बहुत ही ज़्यादा। तो गाइस, इस बार मैं इस रास्ते से जा रहा हूँ क्योंकि जो दूसरा रास्ता उसका काम लगा हुआ है 4 लेन का, तो बहुत ही ज़्यादा धूल वगैरह होती है उस रास्ते पे और कीचड़ वगैरह बहुत सारा। तो बाइक की हालत एकदम ख़राब हो जाती है और कपड़ों की भी, और धूल से एकदम सर में दर्द हो जाती है यार। तो आज इस रास्ते जा रहे हैं। ये साफ़ है रास्ता और अच्छा भी है, मौसम भी ठंडा है इधर। उस पर तो इतनी गर्मी होती है रास्ते पे, क्या बताऊँ यार। सो ये रास्ता बेटर है। ये रास्ता बंद करके रखो क्योंकि इसकी नीचे सब कुछ टूट गया है, इसलिए। बाइक वगैरह तो जा सकती है, बट गाड़ी वगैरह नहीं जा सकती इस रास्ते पे। काफ़ी ज़्यादा तबाही हो गई है गाइस इस बार, काफ़ी ज़्यादा। ये देखो, एकदम कितनी अच्छी सड़क हुआ करती थी ये। जैसी सड़क वो सामने दिखाई दे रही है ना, वैसी सड़क हुआ करती थी पूरी। ये देखो कितनी क्या हालत हो गई है। और वैसे जगह तो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। तो गाइस, बाइक की जो है इंजन लाइट की प्रॉब्लम देख सकते हो सॉल्व हो चुकी है, बट अब एक और प्रॉब्लम आ गई है इसमें भाई, चेन की। बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रही है चेन, पता नहीं क्या हो गया इसको यार। पहले मैं एक एजेंसी में गया सर्विस सेंटर में, तो उसका वहाँ का बंदा बोलता भाई चेन सेट ख़त्म हो गया इसका। भाई अभी 11,000। भाई मोर, आपको मोर दिखाता हूँ भाई। ये देखो मोर, देखा कितना प्यारा है। ये देखो, हो गया, कितना प्यारा मोर है गाइस। सो वो बंदा बोलता कि इसका चेन सेट ख़त्म हो गया है। अभी मेरी बाइक 11,000 चली और चेन सेट ख़त्म हो गया। भाई क्या क्या बोलते रहते बंदे, मुझे समझ नहीं आती है इनकी। न्यू चेन सेट पड़ा अभी ये चलेगा कम से कम 10,000 तो चलेगा आराम से। बाकी चेन सेट तो न्यू है यार इसका, अभी नहीं डलवाऊँगा, ऐसे बोलते रहते हैं। वो इसलिए बोल रहा था कि उस सर्विस सेंटर में न्यू डलवा लूँ। मैं इतना बेवकूफ़ थोड़ा ना हूँ। और ये इधर भी काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो रखा है। चलो दिखाएंगे इसकी चेन को, अभी कांगड़ा में दिखाएंगे। वो सर्विस सेंटर अच्छा है कांगड़ा का। सो आपने मेरी पिछली वीडियो देखी होगी, उसमें मैंने बताया है इंजन लाइट के बारे में कैसे कैसे ठीक हुई है। सो आप वो देख सकते हो जाके। सो अभी स्टार्टिंग इसमें सुबह जब को स्टार्ट कर रहे थे इसको, तब भी प्रॉब्लम दे रही थी, वो भी प्रॉब्लम सॉल्व हो चुकी है। अब अच्छे स्टार्ट हो रही है बाइक। सो गाइस, अभी हमें कुछ इस तरह की जगह पे, ये चेक करो भाई, क्या जगह यार, एकदम ठंडी जगह। और सो गाइस, अभी लिंक रोड होता है ख़त्म और इधर से हो जाता है अपना हाईवे स्टार्ट। लेट्स गो। सो गाइस, ये रोड भी खाली होता है पूरा, बस थोड़ा इधर जानवरों का खतरा होता है, बाकी तो बढ़िया रोड ये। सो अभी बाइक में फ्यूल भी कम हो चुका है, 1 डंडा बचा है। थोड़ा सा फ्यूल अप करवाएंगे बाइक आगे जाके। गाइस, क्या मज़ेदार रोड है यार। यार चेन बहुत आवाज़ कर रही है, बहुत ज़्यादा गंदी। और ओ भाई, इस रास्ते की हालत भी ख़राब हो चुकी है। सो गाइस, ये रहा अपना बाबा बड़ो और आगे है बाबा बड़ो का मंदिर। सो ये रहा मंदिर, काफ़ी प्यारा मंदिर है ये भी। जय हो।
सो गाइस अभी हाईवे ख़त्म हुआ और अभी आएगा लिंक रोड और इसके बाद फिर हाईवे शुरू हो जाएगा। ये रहा लिंक रोड और इसके आगे फिर हाईवे स्टार्ट। और इवनिंग में राइड करने का मज़ा ही अलग होता है यार। सो गाइस फाइनली अपना चैनल जो है मोनेटाइज हो चुका है। अभी हुआ नहीं है, थोड़ा सा बहुत टाइम बचा है, बट हो जाएगा। जल्दी से करवाओ और फिर देखते हैं क्या क्या होता है। अभी ड्रैगन को पीपीएफ वगैरह भी करवानी है। पहले इसकी चेन ठीक करवाएंगे और चेन से नहीं आ रही, वो आवाज़ बटन कहाँ से आ रही है वो ठीक करवाएंगे। और उसके बाद फिर इसका पीपीएफ चेंज करवाना है मैंने और इसकी टेपिंग वगैरह करवाएंगे दोबारा से। सो वो भी दिखाऊंगा आपको मैं और बाकी देखते हैं क्या बनता है। सो गाइस अभी हमें कुछ इस तरह की जगह पे, ये देख सकते हैं नीचे पानी कितना सारा है और ये फ़ायदा है इस रास्ते से आने का। देख सकते हैं अभी बाइक की हालत, ये घर पे ऐसी थी। तो अभी कुछ भी गंदी नहीं हुई है बाइक और काफ़ी बड़ी है मौसम है, इधर धूल वगैरह कुछ नहीं है। और यहाँ का व्यू देखो एक बार, क्या व्यू है यार। तो चलो अभी चलते हैं इधर से। तो अभी उस रास्ते से गया होता ना मैं भाई, बाइक की हालत एकदम ख़राब हो चुकी होती इस टाइम को, और कपड़ों की भी, कपड़े तो एकदम वाइट हो जाते हैं यार उस रास्ते पे। सो ये वाला रास्ता ठीक है। सो इस रास्ते का बस एक नेगेटिव पॉइंट ये है कि बस इधर 10-15 मिनट एक्स्ट्रा लग जाएंगे बस उधर के मुकाबले। वो तो उधर भी लग ही जाते हैं क्योंकि इतना गंदा रास्ता टूटा हुआ, क्या बताऊँ। सो गाइस अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर देना और भाई कमेंट भी कर देना एक प्यारा सा। और हाँ अभी अपने 10K सब्सक्राइबर कंप्लीट होने वाले हैं, 7,500 हो चुके हैं। तो जल्दी से 10K कंप्लीट करवाओ। ये देखो काफ़ी ज़्यादा पानी से क्या हालत हो गई बरसात में। अभी मैं एक बार आपको जो वो चेन की आवाज़ रिकॉर्ड करूँगा, क्योंकि मैं जब भी सर्विस सेंटर में जाता हूँ और वो बाइक चेक करते हैं ना, बाइक कुछ भी नहीं, नॉर्मल चलती है बाइक। सो अभी इतनी ज़्यादा आवाज़ कर रही है। तो अभी मैं गोप्रो में रिकॉर्ड करूँगा, आई होप कि गोप्रो रिकॉर्ड कर ले उस साउंड को। सो फिर दिखाएंगे उनको। अगर ये साउंड रिकॉर्ड होगी तो मैं क्लिप आगे ऐड कर दूँगा इस साउंड की, आप भी देख लेना और कमेंट्स में बताना किस चीज़ की साउंड है यार। ये बहुत इरिटेट कर रही है अभी ये। सो गाइस अपना हाईवे फिर से शुरू हो चुका है। इधर से लिंक रोड हो चुका है ख़त्म और ये रोड भी काफ़ी ज़्यादा सही है, बट इधर भी लैंडस्लाइड कुछ ज़्यादा हो रखे हैं यार। ये देखो सब कुछ टूट चुका है, बट काफ़ी ज़्यादा सही मौसम है यार। भाई चेक कर रहे हो इस जगह को अमेजिंग। इधर लीन्स बहुत प्यारे हैं। सो इधर देखो ये पूरा रास्ता ख़त्म हो चुका है, साउंड होगी। और इधर भी काफ़ी ज़्यादा तबाही हो रखी है। ये काफ़ी ज़्यादा सही रोड है यार, ये चेक करो कैसा लग रहा है ये। लीन फ्यूल भी ख़त्म हो चुका है बाइक का, देख सकते हैं यार। पेट्रोल पंप मुझे लगता है आगे कहीं होगा, बट अभी चल जाएगी, अभी काफ़ी फ्यूल है इसमें, आगे जाके डलवा लेंगे। भाई साहब क्या मज़ा आ रहा है यार लीन्स करने में। ओ भाई ये देख रहे हो। सो गाइस मज़ा आ गया यार लीन्स करके, एकदम बहुत ही बढ़िया लीन्स इधर। सो अभी ये हाईवे भी होता है इधर हमारा ख़त्म तो नहीं होता, ये बहुत आगे तक जाता है, बट हम इधर से अब लिंक रोड पकड़ लेंगे आगे जाके।
सो बहुत सीधा मिलेगा फिर आगे कांगड़ा में। सो गाइस एक प्रॉब्लम ख़त्म नहीं होती है इसकी, दूसरी आ जाती है। पहले वो सेंसर ख़राब हो गया, उसके बाद को स्टार्टिंग प्रॉब्लम आ गई और अब ये प्रॉब्लम। सो चलो इसको भी करेंगे सॉल्व यार। मुझे ना बाइक्स में प्रॉब्लम अब ख़ास करके अपनी बाइक में प्रॉब्लम जो है ज़रा भी अच्छी लगती है। कुछ अजीब सी फीलिंग आने लगती है फिर जब बाइक में कोई प्रॉब्लम हो, सेटिस्फेक्शन नहीं होती वो मन को कि बाइक मेरी ठीक है कि नहीं। चलो इसको ठीक करवाएंगे यार। 2 सर्विस सेंटर में गया उनको तो भाई कुछ पता नहीं है यार, कुछ पता नहीं है। क्या बोलो अब इनको मैं, कोई बोलता है चेन साइड चले गए, कोई बोलता है क्या, कोई बोलता है क्या, भाई समझ नहीं आती। सो गाइस इधर होता अपना लिंक रोड हाईवे ख़त्म और अभी लिंक रोड आएगा। सो इधर से लेंगे हम अपना लेफ़्ट। सो अभी मारते हैं न्यूट्रल एक छोटा सा, क्योंकि बाइक में अभी पेट्रोल भी कम हो चुका है। सो आई होप बंद ना हो बाइक कहीं भी। चलो काफ़ी मज़ेदार रोड है यार, मज़ा आ गया। तो गाइस फाइनली अभी पहुंच चुके हैं हम फिर से मेन हाईवे पे। ऐसा ये रास्ता कुछ कभी लिंक रोड स्टार्ट होता है कभी हाईवे। सो अभी जाना हमने इस साइड। सो आगे अपना कांगड़ा वाला रोड, अब ये सीधा जाके मिलेगा मटोर में। भाई एमटी बहुत जल्दी है इसको। गाइस ये रहा पेट्रोल पंप, चलो फ्यूल अप करवा देते हैं पहले थोड़ा सा। देते भाई ओ कैश देता था 200 रुपया, ठीक है भाई। ये क्या कर रहा था पेट्रोल पंप पर। शुक्र है वीडियो ऑन थी, नहीं होती तो इतना ऐसे ही पैसे 200 रुपये एक्स्ट्रा ले लेना था मुझसे। ये होता है कैमरे का फ़ायदा। मैंने बोला भाई क्यों पैसे मांग रहे दोबारा से, बोला भाई पैसे नहीं आए आपके। मैंने बोला कहाँ, मैं बोलता फ़ोन पे चेक कर रहा आपने, मैंने तो गूगल पे किया नहीं, मैंने इसको पहले कैश दे दिया था 200 रुपये। फिर मैंने इसको बोला भाई दे दिया। सो गाइस फाइनली ये रहा अपना मटोर, ये रास्ता इधर मिलता आके। सो गाइस ये फ़ायदा था इस रोड से आने का। देखो वैसी की वैसी जैसे घर से लेके आया था बाइक में, बिल्कुल साफ़ और कपड़ों की हालत भी ख़राब नहीं हुई। तो कुछ इस तरह का लग रहा है अपना ड्रैगन, क्या लुक आ रही है भाई फ्रंट से देखो। सो गाइस वो चेन की दिक्कत आ रही है इसमें, वो ये देखो चेन सेट तो अभी बिल्कुल नया है यार, कहीं भी नहीं घिसा है इतना, इसके अंदर से आ रही है। तो इसको चेक करवाएंगे अगली वीडियो में, इसको सॉल्यूशन करेंगे। तो चलो इसी के साथ वीडियो को करते हैं एंड। आई होप आपको पसंद आई होगी। तो चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर कर दो। चलो इसी के साथ वीडियो करते हैं एंड मिलते हैं को नेक्स्ट वीडियो में। तो तब तक के लिए बाय गाइस।